बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका दोस्त हाफिज़ अली शान कादरी ब्लाइंड हूँ फॉर एवर में वेलकम, खुशमदीद। दोस्तों वीडियो को देखिए और जिस तरह के आपने टाइटल वगैरह डिस्क्रिप्शन देख ली है तो ठीक है, जो है बिना वक्त गवाए हुए स्टार्ट करते हैं MP3 एडिटर को। हालांकि ये बहुत पॉपुलर हो चुकी है एप्लीकेशन, लेकिन काफ़ी सारे दोस्त कह रहे हैं कि इस पर जो है वो वीडियो बना दिया जाए। तो पहले जो है मैंने सोचा कि इसको एक एक जो है पार्ट वाइज बनाएंगे, लेकिन फिर मैंने सोचा कि अब पार्ट वाइज बनाने का फ़ायदा नहीं है क्योंकि काफ़ी अफराद जो है इसके बारे में जानते हैं। तो एक ही जो है वीडियो बना रहा हूँ, तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो जो है वो 15 से मतलब छोटी ही बनेगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं। ओपन करता हूँ ऑडियो MP3 एडिटर को, मेरा फोकस उसी पे है। Audio MP3 editor. डबल टैप कर दिया है मैंने। Audio MP3 editor. Player button 1 button. अब ये याद रहे कि ये जो MP3 एडिटर है ये बेचारा जब आप ऑनलाइन मतलब इंटरनेट के साथ इसको जो है यूज़ करेंगे तो फिर आपको जो है यहाँ पे तरह तरह के एड्स जो है देखने को मिलेंगे, जबकि इसका इंटरनेट के साथ जो है कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप इसको ऑफलाइन इजीली जो है चला सकते हैं। इस वक्त मेरे पास डाटा कनेक्शन और वाईफाई जो है ऑफ़ है और ये जो है वो सारा वर्क जो है वो कर रहा है। तो रिकमेंड यही करूँगा कि आप जो है वो डाटा कनेक्शन वाईफाई ऑफ़ करके ही इसको चलाएँ ताकि आपको एड्स जो है तंग ना करें। चलें बात करते हैं इसके जो है वो फर्स्ट ऑप्शन की। Trim audio. पहला है इसके अंदर ट्रिम ऑडियो, Mix audio. दूसरा है मिक्स ऑडियो, Merge audio. मर्ज ऑडियो, तीसरा Tag editor. टैग एडिटर, चौथा Record. रिकॉर्ड, 5वें नंबर पे Audio converter. ऑडियो कन्वर्टर, छठा Video to audio. वीडियो टू ऑडियो, 7वां My creations. माई क्रिएशन। Lower column 1 layout. Lower column 2 layout. Lower column 3 layout. तो ये जो है वो तीनों बटन हमारे काम के नहीं हैं, लेकिन ये आपको बता देता हूँ, ये जो है वो रेट ऐप, शेयर ऐप और इस तरह के जो बटन होते हैं ये वो हैं। और अब बात करते हैं इन सब जो है ऑप्शन के तफसील थोड़ी थोड़ी। ट्रिम ऑडियो Trim audio. सबसे पहला ऑप्शन ये है। इसका मतलब ये है कि हम अगर अपनी ऑडियो बनाई है हमने कोई जो है 10 मिनट की, उसमें से जो है वो हमारे ऑडियो के अंदर जो है जगह जगह पे काफ़ी सारी गलतियां हो चुकी हैं। मान के चलें कि मैंने 5 मिनट जो है ऑडियो रिकॉर्ड कर ली थी और उसके बाद बीच में जो है मुझे खांसी लग गई या बीच में जो है मैं अटक गया, मैं करता हूँ क्या था यार। तो ये जो चीज़ें हैं हम इनको दरमियान से भी कट सकते हैं और शुरू से भी जो है इस तरह से ऑडियो को कट कर सकते हैं और एंड से भी कट कर सकते हैं। इसका जो है ऑप्शन ये जो है वो ट्रिम ऑडियो का है, मैं प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा भी। दूसरा ऑप्शन है मिक्स ऑडियो का। Mix audio. इसके ज़रिए आप बैकग्राउंड म्यूज़िक जो है मिक्स कर सकते हैं अपनी ऑडियो के साथ। काफ़ी सारे दोस्त कहते हैं कि बैकग्राउंड म्यूज़िक ऑडियो के साथ जो है कैसे लगाएं। तीसरा है Merge audio. मर्ज ऑडियो, मतलब 3-4 ऑडियोज़ अगर आप इकट्ठी जोड़ना चाहें। फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ये एक ऑडियो होगी। दूसरी है कैसे हैं दोस्तों आप, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, ये दूसरी हो गई। तीसरी है कि अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, खुश रखे, आबाद रखे। ये 3 ऑडियोज़ होगी और मैं चाहता हूँ कि ये एक ही ऑडियो बने। तो इसका जो है वो ये काम जो है वो करता है मर्ज। तो आगे जो है वो चौथा ऑप्शन है Tag editor. टैग एडिटर। इसके ज़रिए आप जो है वो अपनी ऑडियो के अंदर जो है वो कुछ ना कुछ लिख सकते हैं, जिस तरह एल्बम, उसके बाद वो आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। जल्दी से आगे चलता हूँ। Record. रिकॉर्ड का तो आपको सिंपल पता है कि रिकॉर्ड पे क्लिक करके तो रिकॉर्डिंग ही करेंगे। आगे Audio converter. ऑडियो कन्वर्ट, ये भी जो है वो देखते हैं। मेरे ख्याल में ये MP3 में से M4A और वाफ ये जो है इस तरह से काम करता होगा। उसके बाद है Video to audio. वीडियो टू ऑडियो, ये तकरीबन वही क्या नाम है ऑडियो लैब वाला फीचर। अब शुरू से बात करते हैं ट्रिम ऑडियो की। Trim audio. डबल टैप किया इस पर। Audio MP3 editor. Trim audio. Food sad background music. Kaushal Ali Khan. Cat up button. Sad poetry background music. Up. Background music for poetry, poem and quotes non-copyright. Cat. Reverse riser. मतलब ये है कि यहाँ पे ये सारे बैकग्राउंड म्यूज़िक या फिर जो है ये समझ लीजिए कि हमारी ऑडियोज़ आ रही हैं और आप जो है यहाँ से अगर आपको ऑडियो का नाम पता तो आप उनको Enter song name. Enter song name or album or artist. Edit box. ठीक है सर्च भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ से जो है वैसे उसको निकालता हूँ। Shansay Cherry Kazatka. Sharik Shazad. Ali Shan King Shazad. Alert loading. Audio MP3. ये जो है मैंने सेलेक्ट कर लिया है। चांद से चेहरे का सदका भी उतारा कीजिए। अब मैं इसको प्ले करता हूँ तो फिर इसको हम ट्रिम करके दिखाते हैं आपको। Play.
ऐसे ये ट्यून बन सकती है। अब इसका ये काम कैसे करता है, ये है स्टार्ट मार्कर और एंड मार्कर। तो आपने जो है वो मैं थोड़ा सा एंड मार्कर को आगे ले जाता हूँ और स्टार्ट मार्कर को फिर हम जो है आगे लेके आएंगे बाद में। अब एंड मार्कर क्योंकि ये जो है इस वक्त 15 पे या 14 पे रुका हुआ है। End_marker 15.05. हाँ 15.05 पे, तो हम जो है इसको आगे लेके जाएंगे और मैंने जो है वो इसको कट इस तरह से करना है कि जो शुरू से ये टो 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 ये वाला जो है मैंने कट करना है सारा। मैंने बस जो है शुरू उधर से करवाना है, चांद से चेहरे का सदका। अब मैं पहले जो है वो इसको लेके जाता हूँ। इसको लेके कैसे जाना है, एंड मार्कर को या स्टार्ट मार्कर को डबल टैप एंड होल्ड करेंगे, जिस तरह हम पहले दौर में पुराने ज़माने में जब वो बाबियों का नहीं, तो उस तरह से जो है इस पर डबल टैप एंड होल्ड करेंगे तो इसको आगे जो है सीट से ले जाएंगे लेफ़्ट टू राइट करते हुए। तो मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें मैं डबल टैप होल्ड करता हूँ। End_marker 14.63. End_marker 22.99. ये मैं लेके जा रहा हूँ। End_marker 30.93. End_marker 47.65. End_marker 63.95. End_marker 78.37. End_marker 9. अब ये जो एंड मार्कर है ये तो हमें मिल गया, तो हमने जो है इसको आगे ले आए हैं। और एंड पे मैं इसको नहीं लेके गया क्योंकि मुझे जो है वो जो मेन चीज़ मैं बताना चाहता हूँ वो इधर से जो बता पाऊँगा। राइट टू लेफ्ट करता हूँ 1 फिंगर से भी। Start_marker 0.00. ये जो 0.0 वाला मार्कर है इस पर अब मैं डबल टैप होल्ड करके तो इसको वहाँ तक किसी न किस तरीके पहुँचाना है जहाँ से वो शुरू कर रहा है, चांद से चेहरे। डबल टैप करता हूँ, होल्ड करता हूँ। Start_marker 18.49. अब देखते हैं ये कहाँ से शुरू कर रहा है। Stop. थोड़ा आगे है अभी भी, थोड़ा सा मैं स्टार्ट मार्कर को आगे लेके आता हूँ होल्ड करके। Start_marker 20.69. Stop. ऐसे भी जो है आपको समझ तो आ गई है, वो जो मतलब बीच में वो आ रहा था टू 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 टू, वो वाला जो है चला गया है। अब अगर मैं यहाँ से भी जो है इसको आगे लेके जाता हूँ तो देखिए Start_marker 20.69. अब देखिए Stop. चांद से चेहरे का जो है वो भी निकल चुका है। मैं थोड़ा सा पीछे करता हूँ। Stop. चेहरे का शुरू हो गया, मतलब चांद से रह गया, इसका भी Stop. चांद रह गया, से चेहरे का लगा हुआ है। Stop. हाँ बिल्कुल, अगर थोड़ा सा मैं इसको आगे अब करता हूँ तो ये जो है क्वालिटी ख़राब हो जाएगी, लेकिन हमें क्या फ़र्क उससे। Stop. Start. Stop. Start. Stop. ये देखें, अब मैं इसको प्ले करता हूँ। बस ठीक है। अब अगर मैं इसको सेव करूँगा तो इसका मतलब ये है कि ये जो स्टार्ट मार्कर है Start_marker 21.52. ये यहाँ से जो है सेविंग होना शुरू होगी, जबकि पीछे जो है 0 से लेकर 20 तक जो है उसने इसको कट कर देना है। अब इसकी तो आपको समझ आ चुकी होगी, जब आप सही तरह से उसको ट्रिम कर लें उसके बाद आपने ट्रिम बटन पे जो है क्लिक करके सेव करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, लेफ्ट राइट करते हैं। Stop. FF button. Start 0 end 0 duration. Trim button. ट्रिम बटन, इस पर आप डबल टैप करेंगे। File name Chansey Cherry Casata. Use as. Drop down list music. और फाइल नेम आप जो है चेंज कर सकते हैं। उसके बाद फिर ये जो है म्यूज़िक पे ही रहने देना है। Cancel. Okay. ओके करना है, लेकिन मैं नहीं करूँगा क्योंकि जल्दी से आपको बताना है। Cancel. Audio back. Audio MP back. अब दूसरा है Mix audio. मिक्स ऑडियो, डबल टैप करते हैं। Audio MP. Dilwood Kiran Majid by Ali Shan. Part 18. 3MS Word. Flute Sad background music. अब मैं Shorts. Dixon. Paradise. Vlog no copyright music. Background music vlog. Evil laugh. Short sound clip. Hey, what happened? Short sound. Golden swoosh. Short sound. Up. Long YouTube videos beep.
Blind home forever top music. Blind home unknown. 0 0. Start mixing. Button out of list. अब जो है मैंने टैप किया, दो जो है वो यहाँ पे थे बैकग्राउंड या जो कुछ भी कह लीजिए, बस मिक्स करना बताना चाहता हूँ। डबल टैप करता हूँ स्टार्ट मिक्सिंग पे। Start. Audio MP3 editor. Audio mixing. अब ये जो है एक टन टन इस तरह करके है और दूसरा है तुम्हें दिल लगी वाला बैकग्राउंड म्यूज़िक, जो मेरे अक्सर वीडियो के बैक पे जो है बज रहा होता है कुछ इस तरह से करके। तो अब जो है शुरू हो चुका है, आप आगे सुनते जाएंगे। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ इसका फ्यूचर। रिलोडिंग लेफ्ट राइट करते हैं। Volume 50%. वॉल्यूम 50%। ये हमारी जो है वो ऑडियो का वॉल्यूम है। 50% seat control. 100% seat control. Mixed. तो ये जो है वो ज़ाहिर बात है, एक जो है चीज़ बिल्कुल छोटी सी है जो कर रहा है वो टंग टंग, तो उसके साथ जो है मैंने मिक्सिंग लगा दी है। अब लेफ्ट राइट करते हैं। 0 0 0 0 0 per mix. Cancel. Blind home. Volume 50% seat control. ये जो है वो 50% है, तो इसको जो है हम कम करेंगे क्योंकि ये ऑडियो का वॉल्यूम है। तो 12% seat control. 7% seat control. 8% seat control. Mix play pause button. अब वॉल्यूम पे आके आप जो है वो सीख स्लाइडर से भी कर सकते हैं, मतलब ये कि जो वॉल्यूम कीज़ होती हैं उनसे भी, और डबल टैप होल्ड करके राइट टू लेफ़्ट करके लेफ़्ट टू राइट करके भी कम ज़्यादा जो है वॉल्यूम कर सकते हैं। मैं प्ले करता हूँ। अब आपको कड़म कड़म बस यही आवाज़ ज़्यादा आ रही होगी। बैकग्राउंड म्यूज़िक बिल्कुल वॉल्यूम जो स्लो हो चुका है। उसके बाद आप जो है वो Cancel button. Mix button. मिक्स बटन पे जो है वो क्लिक करेंगे तो आपकी जो है वो ऑडियो ये भी सेव हो जाएगी। बैक करता हूँ। Back. अब बैक करने के बाद जो है वो आगे जो ऑप्शन है वो है मर्ज ऑडियो। मैं यहाँ पे आपको जो है वो 2-3 ऑडियोज़ मर्ज करके दिखा देता हूँ और इनको मैं सेव भी करूँगा। डबल टैप करता हूँ। Tag. Merge audio. Audio MP3 editor. Add audio. Clear. Add audio. ये आ रहा है ऐड ऑडियो, इस पर आप डबल टैप करेंगे। Audio. Start 18. 3 ms word tooth. Thick wipe. Slip. Splat. Short sound clip unknown. 0. Splat. Added merge list. एडिंग मर्ज लिस्ट, मतलब मैंने इस पर डबल टैप किया तो आगे ये ऑप्शन आ रहे हैं। Play to preview. प्ले टू प्रीव्यू। Detail info. Share. Delete. तो मैं एडिंग मर्ज लिस्ट पे क्लिक करता हूँ। Added merge. Audio MP3 editor. Add audio. फिर ऐड ऑडियो पे क्लिक करता हूँ। Audio. Thick wipe. Short sound clip unknown. Swoosh. Short sound. Throwing knife hit marker. Short sound clip. Swoosh number 2. Short. दूसरा Swoosh number 2. Play. Added. Audio No. MP3 editor. Add audio. Add audio. अब तीसरा मैं कोई Audio flute sad background music. Sad poetry background music. Background music for poetry poem and quotes non. ये मैंने Background music. कर दिया। Audio MP3 editor. Add audio. अब इसके बाद जो है इसके अंदर जो है कुछ ज़्यादा ऑप्शन है नहीं। यहाँ पे जो है वो मैं Merge. मर्ज बटन पे जो है क्लिक करूँगा। 2 ऑप्शन आ रहे हैं Cancel. Merge. तो मैं मर्ज पे क्लिक कर देता हूँ। File name. Background music. Fade in slash fade out. But use as. Drop down list. Music. Cancel. But okay. Button. ओके करता हूँ। Audio MP3 editor. 0%. ये जो है वो शुरू हो चुकी है मर्जिंग होनी। तो अब मर्जिंग किस तरह होगी, ये 3 ऑडियोज़ जो है वो इकट्ठी हो जाएंगी, मतलब पहले चलेगी फिर दूसरी चलेगी फिर तीसरी भी साथ ही जो है वो चल जाएगी, और इसका जो है मर्ज का यही फ़ायदा है। अब थोड़ा जो है ये टाइम लेगा, तो 33%. ये 33% हो चुका है। तो इतने में आप जो है ये कीजिए कि जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो जो है वो लाइक ठोक दें, काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। और चैनल पे अगर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। और अगर आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप ब्लाइंड होम फॉर एवर में जो है जुड़ना चाहते हैं तो नीचे जो है डिस्क्रिप्शन के अंदर एंड पे जो है मेरा नंबर दिया होगा, उस पर आप जो है रब्ता कर लीजिए। अदरवाइज़ यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन के अंदर भी जो है मेरा नंबर है, वहाँ से भी आप कर सकते हैं। तो अब देखते हैं 96%. 96 हो चुका है और ये हो चुका है, ट्यून भी आ गई है। अब मैं प्ले करता हूँ तो सुनिएगा किस तरह शुरू होता है। Play. But. Audio MP3 editor. Button. अब ये तीसरी ऑडियो चलेगी। ठीक है। अब ये जो शुरू वाले 2 चले थे, ज़ाहिर बात है वो इस ऑडियो के अंदर नहीं थे, तो
इस तरह से करके आप जो है वो मर्जिंग कर सकते हैं। मैं दोबारा दिखाता हूँ। 0.93% seat control. 0% button. ये और ये भी नहीं था। अब जो है वो बैकग्राउंड म्यूजिक जो है वो शुरू होगा इसके बाद। ठीक है, ये भी हो गया। तो इसका मतलब है कि ये ऑडियो हमारे पास सेव हो गई है ऑडियो MP3 एडिटर के फोल्डर में, स्टोरेज में। बैक करता हूँ। Audio tag editor. टैग एडिटर, इस पे जो है डबल टैप करता हूँ। बस इसके ऑप्शंस समझाता हूँ जल्दी से। Audio MP3 editor. Over the horizon, Samsung 00, Alia Black, Reverse Riser 03, Chansey Cherry. इसी को मैंने Audio MP3 edit. डबल टैप किया मैंने। अब Chansey Cherry Ka, edit box. इसका जो है वो ये नाम है Artist. King Shazad, edit box. किंग शहजाद। Album. Ali Shan, edit box. ठीक है, Genre, edit box. यह सारी चीज़ें आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। Composer, edit box. Year, edit box. Disc no. 1, edit. Track no. Null, edit box. Album art. Button. Button. Cancel, button. ठीक है, इसके अंदर जो है वो ये चीज़ें ही होती हैं, कोई ख़ास मेरे ख्याल में नहीं है। लेकिन अगर आप ऑडियो के एक प्रोफेशनल किस्म का लुक देना चाहते हैं तो आप अगर यहाँ से ये सारी चीज़ें ऐड करेंगे तो बहुत कमाल की ऑडियो अगले बंदे के पास जब जाएगी तो वो दंग रह जाएगा कि ऑडियो के अंदर भी जो है वो ये चीज़ें आ रही हैं। बैक करता हूँ। Cancel. Chat back. Merge audio MP3 editor. Record. रिकॉर्ड, डबल टैप किया मैंने। Allow audio lab to allow. ठीक Other है, recorded is already recording. Please disable that recorded. Audio है। lab. Trim audio. Row 1. Mix audio. Merge audio. Tag editor. Convert / record audio. Column 2. ठीक है। तो ये कह रहा है कि पहले जो है रिकॉर्डिंग हो रही है तो मेहरबानी फरमाएं। तो इस तरह से आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। Music play. अब Back. बैक करता हूँ। Audio MP3 editor. Record. अब रिकॉर्ड के बाद आ रहा है Audio converter. ऑडियो कन्वर्टर। इसको जो है जल्दी से देखते हैं। Audio converter. Audio MP3 editor. Sad poetry background music. It's hard to say. बस मान के चलें कि मैंने इसको मैं ले लेता हूँ। File name. Sad poetry. Current audio format. Choose format and say. Drop down list. MP3. ठीक है, ड्रॉप डाउन मेन्यू MP3 है, डबल टैप करते हैं। MP3. WAV. OGG. M4A. 404. बस यही कुछ है इसमें। OGG. WAV. 24. तो मैं वाफ पे करके दिखाता हूँ। WAV. File name. Drop down list. WAV. Drop down list. 32K. 32K, इसको भी आप जो है चेंज कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। डबल टैप करके देखता हूँ। 32K. 64K. 128K. 3 of 4. ये जो हम वीडियो एडिटर से डाउनलोड करते हैं 192K. 4 of 4. तो ये सारे हैं इसके अंदर। बैक करते हैं। Back. File name. Cancel. OK. Button. ओके करेंगे तो ये भी जो है सेव हो जाएगी। Back. बैक करता हूँ। Audio. Back. Audio. Video to audio. वीडियो टू ऑडियो, इस पर ज़रा डबल टैप कर लेते हैं। Audio MP. WhatsApp video / Cadre 700. Imaging from a chooser credit emerald view. Button. 1 of 2. तो ये जो है फोल्डर्स में जो है वीडियोज़ आएंगी तो आप जो है अपना फोल्डर में एक वो वीडियो रख लीजिए जिस भी फोल्डर में रखनी है। तो उसके बाद इस वीडियो में मैं डबल टैप करता हूँ। Audio MP3 editor. Back button. Button. उसके बाद लेफ्ट राइट करते हैं। Video to audio. Trim button. Video view. Button. Button. 000000 unlabeled. Back button. Button. Video to audio. Trim button. Button. तो ये आप ट्रिम बटन पर जो है क्लिक करेंगे तो वीडियो टू ऑडियो करेगा। तो ये देखें। File name. A video. Current video. Drop down list. Copy. M4A. Drop down list. VBR. Drop down. Copy. MP3. MP3. File name. Drop down list. MP3. Drop down list. VBR. इस पे भी VBR. 32K. 60. 100. 128K. 128K. OK. Button. इसको भी जो है ओके करेंगे तो काम हो जाएगा आपका। My creations. Audio MP3 editor. अब माई क्रिएशन के अंदर जो है वो चेक करते हैं और ये लास्ट ही ऑप्शन है। डबल टैप करता हूँ इस पर। Audio MP3 merged. Selected. Trimmed. ये ट्रिम पे सेलेक्ट है। Merged. मर्ज पे डबल टैप करता हूँ। Merged. Background music for poetry, poem and quotes non-copyright emerge 1600. ये जो हमने मर्ज की है थोड़ी देर पहले वो है Mixed. मिक्स। Mixed. Mixed. तो हमने Mixed. जो Selected. मिक्स को हमने जो सेव नहीं किया। Converted audio. कन्वर्ट ऑडियो, इसको भी जो हमने सेव नहीं किया था। Tag editor. टैग एडिटर को भी हमने सेव नहीं किया। Recordings. रिकॉर्डिंग्स, Video to audio. वीडियो टू ऑडियो।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन को ऑन। तो व्हाट्सअप ग्रुप का नंबर जो है वो नीचे दिया गया है, आप जो है मुझसे रब्ता करेंगे। ओनली वॉइस मैसेज किया करें। कुछ जो है दोस्त टेक्स्ट लिख रहे होते हैं अस्सलाम वालेकुम, हाय, हेलो, तो इस तरह के फिर मैं रिप्लाई जो है नहीं करता। फिर वो बार बार पूछ रहे होते हैं कि मैसेज देख लिया, रिप्लाई नहीं किया, ये वो है। तो वॉइस मैसेज किया करें जिसके अंदर अपना नाम और शहर का नाम बता दिया करें, तो फिर मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूँगा। बाकी अगर आपको कोई सवाल भी हो तो आप वो पूछ सकते हैं, लेकिन वॉइस मैसेज के जो ज़रिए। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।